राहुल शर्मा। तो आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ पोर्ट्रॉनिक्स का ब्लूटूथ स्पीकर, जो कि मुझे पड़ा है 1100 रुपये में। इसे अनबॉक्स करते हैं और इसे देखते हैं ये कैसा स्पीकर है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये पोर्ट्रॉनिक्स का मैंने स्पीकर मंगाया है, जो डायनेमो नाम से आता है। ठीक है, ये ब्लूटूथ स्पीकर है। सबसे पहले मैं इसका कुछ आपको फंक्शन बताना चाहता हूँ। ये TWS फंक्शनैलिटी पे आता है। ये 5 वाट स्पीकर का है। इसमें इनबिल्ट स्पीकर आपका दिया और इसका प्लेबैक टाइम है 10 से 12 घंटे का बेटा है। और इसमें आप USB भी लगा सकते हो और इसमें बैटरी है 2000 mAh का। और इसमें सबसे बढ़िया चीज़ एक और आता है, इनबिल्ट FM आता है और साथ में ही आपको 1 ईयर का वारंटी भी मिलता है, जो कि आप इससे अवेल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं ये कैसा स्पीकर है। देखते हैं अनबॉक्स करके ये कैसा है। सबसे पहले ये हमारा है स्पीकर, इसे साइड में रखते हैं। ये हमारा वारंटी कार्ड है, इस पर आप स्कैन करके आप इसे रजिस्टर कर सकते हैं। ये आता है केबल, चार्जिंग केबल। ये USB केबल है, आपको टाइप C नहीं मिलता है। और ये एक स्ट्रैप आता है जिसे आप इसमें अटैच करके आप कैरी कर सकते हो। और इस बॉक्स में ऐसा कुछ है नहीं, यूज़र मैनुअल है इसका, तो हमें काम नहीं है। इसे साइड में रखते हैं और मेन अपने प्रोडक्ट पे आते हैं। ये प्रोडक्ट को आप देख सकते हैं, ये प्रोडक्ट कैसा है। रेड कलर में आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, कैमरा में आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आपका वॉल्यूम इंक्रीज़ का बटन, वॉल्यूम डिक्रीज का बटन, यहाँ पे पावर बटन और यहाँ पे पाउच बटन। यहाँ पे देख सकते हैं पोर्ट्रॉनिक्स का ब्रांडिंग। ये बहुत सुंदर है, रेड कलर में आता है, मैट फिनिश में है, थोड़ा रबराइज टेक्सचर है। ये यहाँ पे आपको मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। इस जगह पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको USB लगाने के लिए दिया हुआ। आप पेन ड्राइव के थ्रू आप इसे गाना बजा सकते हैं। और यहाँ पे चार्जिंग केबल, मैं इसे आपको लगा के दिखलाता हूँ ये कैसे लगता है। इस जगह ये स्ट्रैप लगाने के बाद इस तरह से दिखता है, आप इसे कैरी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लुक है, फंकी लुक है। तो यहाँ पे आप मैं देख सकते हो फ़ोन में मैंने यहाँ पे क्या किया, इससे स्पीकर को ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर दिया हूँ। तो इसमें कुछ मैं गाना प्ले करके दिखलाता हूँ कि ये कैसा बजता है। तो आपने सुना होगा इस स्पीकर का साउंड कैसा था। मैं कुछ ही दिन में आपका एक और वीडियो लाने वाला हूँ, कंपैरिजन वीडियो। ये पीट्रॉन का स्पीकर है। पीट्रॉन का स्पीकर के साथ मैं मीवी का स्पीकर के साथ कंपैरिजन करूँगा और आपको बताऊँगा कि कौन सा स्पीकर बेस्ट है। तो अभी तक के लिए यहीं तक। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू। ऐसी ही वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे चैनल पे देख सकते हैं। हम ऑनेस्ट रिव्यू देते हैं और हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।